तो हेलो मेरे टेक्नीशियन भाई लोग, पैकेज इसमें कंप्लेन हमारी आई है कि इसमें आवाज़ आ रही है। तो हमने आके चेक किया तो इसमें कोई आवाज़ नहीं है। कस्टमर का कंप्लेन है कि आवाज़ आ रहा है। तो बताओ कि आवाज़ इसमें कहाँ से आ सकती है? पैकेज इसकी है ना, फ्लोर से आ रही है ना, फैन से आ रही है। कस्टमर की हमारी की आवाज़ आ रही है, कंप्लेन है। और यहाँ एकदम सारे ओके है ना, फैन आवाज़ कर रहा है, फैन एकदम स्मूथली चल रहा है। ये आपको देखो, कंप्रेसर की साउंड है।